अल्लाह वालों, आज की दुआ में जिस जिस ने जो जो मांगना है अपने रब से मांग लेना। आज जो भी दुआ के लिए हाथ उठाएगा, आमीन बोलेगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को किसकी आमीन पसंद आती है ये तो वो रब की ज़ात ही जानती है। दुआ के लिए हाथ उठा लें और दुआ जुमा में शामिल हो जाएं, आमीन कहते जाएं और दुआएं पूरी करवाते जाएं। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابه اجمعين اے اللہ، ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے صغیرہ کبیرہ چھوٹے بڑے ظاہر باطن اگلے پچھلے سب گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے۔ اے غفور الرحیم، اے رب رحمان، ہم اپنے گناہوں پر شرمندہ ہیں، ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ اے اللہ، جو گناہ جان بوجھ کر اور جو گناہ انجانے میں کیے، ان سب کو اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن پاک کے صدقے میں معاف فرما دے۔ اے اللہ، ہمیں نجات عطا فرما، تیری رحمت بڑی چیز ہے، اللہ ہمیں اپنی رحمت کے دامن میں چھپا لے۔ اے اللہ، ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تیری عبادت میں ہم سے جو خطائیں جو غلطیاں ہو گئی ہیں ان سب کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، مگر پھر بھی تجھ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم کس کے در پہ جائیں گے؟ اے اللہ، تو ہی میرا رب ہے، تو نے مجھے پیدا کیا ہے، میں تیرے سے ہی، تو اور تو معاف کرنے والا ہے، مجھے یقین ہے، میں یقین کرتی ہوں اس بات پر کہ تو ہی معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے۔ اے میرے اللہ، آپ کا در اس وقت تک نہ چھوڑوں گی جب تک آپ ہمیں معاف نہ فرما دیں۔ اگر آپ نے ہمیں معاف نہ کیا تو ہم تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اے اللہ، اپنے پاکیزہ ابر رحمت سے ہمارے گناہوں کے داغ دبے مٹا دیں۔ اے اللہ، ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال کر دیں۔ اے اللہ، ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنا دیں اور ہم کو اسلام پر استقامت عطا فرما دیں، ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پہ قائم رہنے والا بنا دیں، اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق بخش دے میرے مالک، اور جب تک ہم زندہ ہیں اس پاک اور عالی دین پر قائم رہیں۔ اے اللہ، ہم سے راضی ہو جا، اے اللہ مجھ سے راضی ہو جا، اے اللہ ہم سے راضی ہو جا، شیطان اور نفس کے شر اور ان کے فریب سے بچا لے، ہم پر اپنی خاص رحمتیں نازل فرما۔ اے اللہ، ہم گمراہوں کو راہ حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں ایمان اور کلمے کے ساتھ اس دنیا سے اٹھانا۔ اے اللہ، ہمیں پاکیزگی کی حالت میں موت عطا فرمانا۔ اے اللہ، ہمیں راہ حق میں شہادت نصیب فرمانا۔ اللہ، ہمیں دین کی محالت میں موت نصیب فرمانا۔ اے اللہ، ہمیں قبر اور موت کی منزلیں آسان فرمانا، ہماری قبر کو جنت کے باغیچوں میں سے ایک کیاری بنا دینا۔ اے اللہ، منکر نکیر کے سوالوں کے وقت ثابت قدمی عطا فرمانا۔ اے اللہ، ہم سب کو جسمانی اور روحانی صحت عطا فرمانا۔ اے اللہ، ہم ہر قسم کی بیماریوں سے بچا لے، اور جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہم سب کو اخلاص نصیب فرمانا، ہمارے دلوں میں سے حسد، بغض، کینہ سب دور فرما دے۔ اے اللہ، ہم کو دجال کے فتنے کی، موت کی سختی، قبر کے عذاب، قیامت کی گرمی اور جہنم کی آگ سے محفوظ فرمانا۔ اے اللہ، تنگ دستی، خوف، گھبراہٹ اور قرض کے بوجھ کو دور فرمانا۔ اے اللہ، رزق حلال اور ہمارے کاروبار میں اپنی رحمت سے برکت اور ترقی عطا فرمانا، خسارے اور نقصان سے بچا لے میرے مولا۔ اے اللہ، بے روزگاروں کو بہترین روزگار عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہماری جان و مال، عزت، آبرو، مکان، دکان سب چھوٹے بڑوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہمیں ہر قسم کی بلاؤں، ناگہانی آفتوں اور اچانک موت سے بچانا، ہمارے ساتھ رحم و کرم والا معاملہ فرمانا، ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما۔ اے اللہ، ہم سب
घरों में माँ बाप औलाद बहन भाई खामंद बीवी के दिलों में सच्ची मोहब्बत डाल दे। ऐ अल्लाह हमारी दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा दे। हमारे लड़कियों लड़कों को पाक दामन और नेक रिश्ते अता फरमा। ऐ अल्लाह बेटियों का नसीब अच्छा कर दे। ऐ अल्लाह जो वालदैन परेशान हैं उनकी बेटियां घरों में बैठी हैं सरों में चांदी आ चुकी है, मेरे अल्लाह नेक और सालिहा रिश्ते अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारी सारी उलझनों को दूर करना, हमारी तमाम दिली मुरादों को जायज़ और नेक हाजात को पूरा करना। ऐ अल्लाह मुसलमानों को देश परदेश में अमन और सलामती अता करना। ऐ अल्लाह तंग दस्तों की तंग दस्ती दूर फरमा दे। ऐ अल्लाह बे औलादों को नेक और सालिहा औलाद अता फरमा दे। ऐ अल्लाह जो मुसलमान बहन भाई सफ़र में है उन्हें खैर व आफियत के साथ अपने घरों में आना नसीब फरमा दे। हज़रत आदम जैसी तौबा नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह हज़रत याकूब जैसी गिरिया जारी अता फरमाना। ऐ अल्लाह हज़रत इब्राहीम जैसी दोस्ती अता फरमाना। ऐ अल्लाह हज़रत याकूब जैसा सब्र अता फरमाना। हज़रत अय्यूब जैसा सब्र अता फरमा दे। ऐ अल्लाह हज़रत दाऊद जैसा सजदा शुक्र करना नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह हज़रत अबू बकर सिद्दीक जैसा सच्चा बना दे। ऐ अल्लाह हज़रत उमर जैसी खिदमत इस्लाम रोब दबदबा और शान व शौकत अता फरमा दे। ऐ अल्लाह हज़रत उस्मान जैसी शर्म हया और ख़जाना अता फरमा। ऐ अल्लाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ अल्लाह हमारे चेहरे के आमद के दिन रोशन रखना। ऐ अल्लाह कब्र के अंधेरों और कब्र के अजाब से बचाना। ऐ अल्लाह हमारा आमाल नामा दाहिने हाथ में अनायत फरमाना। ऐ अल्लाह पुलिस रात का रास्ता आसान फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें अपना दीदार और नबी पाक की शफाअत नसीब फरमाना। ऐ अल्लाह मैदान हशर में जिल्लत और रसवाई से बचा ले, भूख और प्यास की शिद्दत से बचाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जामे कौसर अनायत फरमाना। ऐ अल्लाह तू हमें आजमाइश में मत डाल, हम बहुत कमज़ोर हैं, हमारे साथ रहमो करम का मामला अता फरमा। ऐ अल्लाह मुसलमानों पर जितनी मुश्किलात आन पड़ी हैं सबको दूर फरमा दे। अमन जैसी इत्मीनान फरमा, मनो चैन इत्मीनान अता फरमा दे। ऐ अल्लाह शुक्र करने वाला दिल और जिक्र करने वाली जबान और अपनी याद में रोने वाली आंखें अता फरमा दे। ऐ अल्लाह परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा दे और सबकी जायज़ हाजतें ज़रूरतें पूरी फरमा। ऐ अल्लाह हम मुसलमानों को पाँच वक्त का नमाजी बनाना, थोड़े से अमल पर ज़्यादा अता फरमाना। ऐ अल्लाह हमारे अमाल में आले पाक सहाबा इकराम अजवाज मुतहरात के अमाल की झलक पैदा कर दे और उन जैसा जज्बा दीन अता फरमाना। ऐ अल्लाह हमें मांगना नहीं आता, ऐ मेरे रब हमें मांगना नहीं आता, हमें गैब के खजानों से जो बेहतर है वो अता फरमाना। मेरे अल्लाह बिन मांगे अपने खजानों से रिज्क अता फरमा दे। मेरे अल्लाह तेरे बंदे रिज्क की वजह से परेशान है, घरों में वे बरकती है, कारोबार नहीं चल रहे, हसद की शिकार हैं, मुनाफिकीन के शर में फंस गए हैं, मेरे अल्लाह उनको बचा ले। ऐ अल्लाह हमें मांगना नहीं आता, मेरे अल्लाह गैब के ख़जानों से जो बेहतर है वो अता फरमा। अपने नेक बंदों और पैगंबरों को जो कुछ अता फरमाया वही हमें अता फरमाना और जिन शर से उन्होंने पनाह मांगी है उन्हीं शरों से हमारी हफाजत फरमाना। ऐ अल्लाह हमें दुनिया और आखरत की भलाइयाँ अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारे दिलों के अंधेपन को दूर फरमा दे, हमारे सीनों को पुरनूर कर दे। ऐ अल्लाह जो हाथ तेरे आगे फैले हैं उन्हें बंदों के आगे फैलने से बचा ले। ऐ अल्लाह दुनिया में जो तेरे आगे झुकता है उसे दुनिया वालों के आगे झुकने से बचा ले। जब तक वो जिंदा रहे, चलते फिरते हाथ पांव पैर के साथ और ईमान के साथ जिंदा रहे। ऐ अल्लाह हमें नेकियां हासिल करने की लंबी उम्र सेहत वाली जिंदगी अता फरमा दे। ऐ अल्लाह हासदों के हसद से जिन भूत के असरादे बद से महफूज रख। ऐ मेरे अल्लाह दीन के खिदमतगारों में हमें कबूल फरमा ले। ऐ अल्लाह हमारी हज बैतुल्लाह और उम्रा के लिए हमारी लब्बैक को कबूल फरमा और हमें हाजिरी की तौफीक और वसाइल और सेहत अता फरमा। ऐ अल्लाह आखरत का सफ़र आसान फरमा
और आखरत के सफ़र की तैयारी की तौफीक अता फरमा दे। ए अल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ज़मीनी और आसमानी आफतों से पनाह मांगी, वो पनाह हमें भी अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे मुकद्दर के दुख गमों और मुसीबतों को मिटाकर खुशियाँ, राहतें और चैन लिख दे। ए अल्लाह, औलाद की तरफ से हमें हर तरह की परेशानी और आजमाइश से बचा ले। ऐ मेरे अल्लाह, तू रब है, तू रहमान है, तू करीम है मेरे अल्लाह, तू रब जुल जलाली वली इकराम है मेरे मालिक, तूने पैदा किया है, मैं तेरी ही बंदी हूँ और मुझे इस बात पर यकीन है कि तू माफ़ करने वाला गफूर रहीम है मेरे अल्लाह। तमाम मुसलमान जो बीमार हैं, हस्पतालों में हैं, घरों में हैं, फुटपाथों पर हैं, मेरे अल्लाह सबको शिफाए कामला आजला अता फरमा दे। जो इस दुनिया से जा चुके हैं मेरे मालिक, उन पर भी अपनी रहमत कर दे मेरे अल्लाह। ऐ मेरे अल्लाह, जो मेरी बहनें भाई बे औलाद हैं, उनको औलाद जैसी नेमत से नवाज दे मेरे रब। जो बेटियां हैं जिनके पास औलाद नरीना की ख्वाहिश रखते हैं मेरे मौला, उनको औलाद नरीना अता फरमा दे। बेटा भी तेरी रहमत है और बेटी भी तेरी रहमत है मेरे अल्लाह, उनकी झोलियां भर दे। या रब्बुल आलमीन, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है मेरे अल्लाह, तू हन्नान है, मन्नान है मेरे मौला। सबकी दुआएँ, दिली हाजते उनकी पूरी फरमा दे मेरे अल्लाह। मेरे बहन भाई जो रिज़क की वजह से भाई परेशान हैं, जिन्होंने दुआ के लिए खुसूसन कहा है, मेरे मालिक इस दुआ में जो भी आमीन बोले, उन किसी की आमीन हो सकता है कि आपको पसंद आ जाए। या अल्लाह, जिसकी भी पसंद आ जाए, उस आमीन के सदके तमाम बहन भाइयों के रोज़गार में बरकत अता फरमा दे। इतना अपने गैब के ख़जानों से रिज़्क़ अता फरमा दे कि किसी के आगे झोली ना फैलानी पड़े, दर दर के धक्के ना खाने पड़े मेरे अल्लाह। बहुत सारे मेरे बहन भाइयों ने मुझे दुआ के लिए बोला है मेरे अल्लाह, सब की दिली तमन्नाएँ, जायज़ हाजतें मेरे अल्लाह पूरी फरमाना। इस मुबारक दिन के सदके, जुमतुल मुबारक के सदके मेरे अल्लाह, जुमा के दिन मेरे जितने बहन भाई ये वीडियो देख रहे हैं, आमीन कह रहे हैं, उन सब की आमीन को मेरे अल्लाह कबूल फरमा के उनकी परेशानियों को दूर फरमा दे। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم صل وسلم على حبيبه سيدنا محمد।